उधर पूर्णिया में पुलिस ने छापेमारी कर काफी संख्या में प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद किया, जिसका बाजार मूल्य 15 लाख रुपए बताया जा रहा है। पुलिस ने एक तस्कर को गिरफ्तार भी किया है। दरअसल सदर थाने की पुलिस को सूचना मिली थी कि शीशाबाड़ी में बड़े पैमाने पर कफ सिरप की तस्करी हो रही है, जिसके बाद पुलिस ने छापेमारी कर कई कार्टन में भरे करीब 11,000 बोतल प्रतिबंधित कफ सिरप बरामद किया। कोरोना संक्रमण के बीच एक अच्छी खबर। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व से सटे गंडक बराज में प्रवासी पक्षियों का आगमन शुरू हो गया है। गायब हो चुके प्रवासी पक्षियों के कई झुंड गंडक और सहायक नदियों में दिखने लगे हैं। पक्षियों के आगमन को लेकर वन और पर्यावरण विभाग उत्साहित है। WWF के मुताबिक ये रूडी शेल्डक की प्रजाति है, जिसे भारत में ब्राह्मणी डक भी कहा जाता है। ये पंछी भारत के एक शीतकालीन आगंतुक हैं और भारतीय उपमहाद्वीप में सदियों में प्रजनन करते हैं। उधर जम्मू कश्मीर के हंदवाड़ा में आतंकी हमले में बिहार के लाल संतोष कुमार मिश्रा शहीद हो गए। आतंकियों से लोहा लेते सीआरपीएफ जवान संतोष कुमार मिश्रा ने देश के लिए अपना बलिदान दे दिया। संतोष औरंगाबाद के गोह थाना के देवहरा गांव के रहने वाले थे। आतंकी हमले में संतोष कुमार मिश्रा के साथ सीआरपीएफ के 2 और जवान भी शहीद हुए हैं। सीआरपीएफ के अधिकारियों से मिली जानकारी के मुताबिक जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों ने अचानक हुई गोलीबारी का जवाब दिया और एक आतंकी को मार गिराया। इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन न्यूज़ 18 बिहार झारखंड पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।